हाय एवरीवन, मैं कार्तिक और आप देख रहे हैं मेरे चैनल परफेक्ट ज्ञान को। जो भी मेरे चैनल पे नया हो सबसे पहले तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नीचे बेल आइकन को दबा दो। इससे होगा जब भी मैं कोई नई वीडियो बनाऊंगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। ये है डेल का कीबोर्ड जो मैंने अभी फिलहाल में अमेजोन से परचेज किया। आज की इस वीडियो के अंदर हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। अनबॉक्सिंग करने के पहले इसकी वीडियो को लाइक कर दो। चलो दोस्तों, इसकी अनबॉक्सिंग करने चलते हैं। हम इसकी आज अनबॉक्सिंग करेंगे। अनबॉक्सिंग करने से पहले दिखा देता हूँ, ये डेल का कीबोर्ड है, मल्टी कीबोर्ड है। यार इसका मॉडल नंबर है KB216 और ये सील बंद है बिल्कुल। देखो ये बिल्कुल सील बंद है, देखो सील बंद है, ये बिल्कुल सील बंद है। और चलो इसकी अब अनबॉक्सिंग करते हैं और थोड़े दिन के बाद मैं इसका रिव्यू भी दिखाऊंगा अपनी वीडियो के अंदर। रिव्यू के बाद इसके चलो इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग करने कटर कहाँ पे भाई, कटर देखो। ये मैंने अमेजोन से परचेज किया है पूरे 519 रुपए में। तो इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। ये देखिए दोस्तों, डेल का कीबोर्ड है। चलो इसको ओपन करते हैं। देखो इसको निकालते हैं। इसके अंदर देखो इसका मैनुअल है। ये इसकी अच्छी वायर मिल जाती है, कम से कम होगी ये 3-4 फुट की वायर है दोस्तों ये। चलो ये अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर देना और थैंक यू।